ਵਿਚਣ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਮਰਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਮਰਾਂਗੇ ਹੇ ਵਈ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਬਾਰੀਆਂ ਹਾਰੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਮਰਾਂਗੇ ਹੇ ਵਈ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਬਾਜ਼ੀਆਂ ਹਾਰੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤੱਕਦੇ ਸਨ ਨੈਣ ਉਹ ਦਿਨੇ ਰਾਤੀ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਬਾਰੀਆਂ ਮਾਰੀਆਂ ਨੇ ਜਿੱਦੂ ਖਿਦਾ ਨੇ ਗੁਲਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਉਹ ਵਾਲ ਖੋਲੇ ਪੰਛੀ ਉਡਗਣੀ ਮਾਰ ਉਡਾਰੀਆਂ ਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟਿਆ ਬੂਟਿਆ ਮੁਹੰਮਦ ਬੂਟਿਆ ਉਹ ਝੂਠਾ ਜੱਗ ਸਾਰਾ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀਆਂ ਸੱਚੀਆਂ ਯਾਰ ਝੂਠਾ ਹੀ ਜੱਗ ਸਾਰਾ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦੀਆਂ ਸੱਚੀਆਂ ਕਦੇ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਸੰਗਿਓ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਜੇ ਤੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਆਉਣਾ ਮਰਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੰਮ ਆਉਣਾ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਯਾਰੋ ਮੌਤ ਕਿੱਡੀ ਚੰਗੀ ਮੌਤ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਬਰ ਚ ਉਤਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਲੋਕੀ ਮਨਾ ਮਨ ਮਿੱਟੀ ਪਾ ਕੇ ਆ ਜਾਣ ਯਾਰ ਸੱਜਣ ਬੇਲੀ ਸਾਰੇ ਪਿਓ ਪੁੱਤਰ ਸਾਰੇ ਮਿੱਟੀ ਪਾ ਕੇ ਆ ਜਾਣ ਤੇ ਜਦੋਂ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਆਖੇ ਦੱਸ ਰੱਬ ਕੌਣ ਹੀ ਦੱਸ ਦੀਨ ਕੀ ਆ ਦੱਸ ਇਹ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਜਾਣਨਾ ਤੇ ਜੇ ਦੁਨੀਆਂ ਉੱਤੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰੇ ਹੋਏ ਤੇ ਮੇਰੇ ਜ਼ੋਰ ਫਰਮਾਣਾ ਛੱਡ ਦਿਓ ਕੀ ਪੁੱਛਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਨਾਰੇ ਮਾਰਦਾ ਰਿਹਾ ਸੁਭਾਨ ਨਾਰੇ ਮਾਰਦਾ ਰਿਹਾ ਜਿਹਨੇ ਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜਿਹਨੇ ਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਕੀਤੀ ਜਿਹਨੇ ਜ਼ੂਰ ਨਾਲ ਚਾਹਤ ਕੀਤੀ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਇੰਜ ਦਾ ਨਵਾਜ ਦੇਣ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ 63 ਸਾਲਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਫੈਲਾ ਦਿੱਤਾ 63 ਸਾਲਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਅਖਲਾਕ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਮੌਜਿਆਂ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਗਈ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਵਾਲਦਿਆਂ ਦੇ ਮੌਜ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਆ ਜਾ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਸਫ਼ਰ ਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਸਿਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਨਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਪਿਆਸ ਲੱਗ ਗਈ ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਪਿਆਸ ਲੱਗੀ ਹੈ ਇੱਕ ਗੁਲਾਮ ਬੋਲਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਗੁਲਾਮ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਨੌਕਰਾਂ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਹਜ਼ੂਰ ਸਿਆਬੀ ਦਾ ਘਰ ਹੈ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਪਾਣੀ ਪੀ ਲਈਏ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਪੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਹਜ਼ੂਰ ਚੰਦ ਸਿਆਬਾਂ ਨਾ ਲਿਆ ਤੇ ਉਸ ਗੁਲਾਮ ਦੇ ਘਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਗਏ ਸਿਆਬੀ ਦੇ ਘਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਗਏ ਦਸਤਕ ਦਿੱਤੀ ਸਿਆਬੀ ਰਸੂਲ ਬਾਹਰ ਆਏ ਜਦੋਂ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਨਾ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਸਾਡੇ ਘਰ ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਪੀਰ ਆ ਜਾਣ ਨਾ ਸਾਡੇ ਘਰ ਪੀਰ ਆ ਜਾਣ ਤੇ ਸਾਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦੀ ਕਿ ਪੀਰ ਆ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਘਰ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਪੀਰ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪੀਰਾਂ ਦਾ ਪੀਰ ਆਇਆ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਇੰਤਹਾ ਕਿੱਥੋਂ ਹੋਏਗੀ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲ ਵੇਖਿਆ ਇਹਦਾ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕਹਿੰਦਾ ਸੋਹਣਿਆ ਕਦਮ ਰੱਖੋ ਨਾ ਮੇਰੀ ਕੁੱਲੀ ਦੇ ਵੀ ਭਾਗ ਜਾਗ ਜਾਣ ਸੋਹਣਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਕਦਮ ਰੱਖੋ ਮੇਰੀ ਕੁੱਲੀ ਦੇ ਵੀ ਭਾਗ ਜਾਗ ਜਾਣ ਅਦਰਾਂ ਤੋਂ ਨੀਵਾਂ ਕਰ ਤੋ ਜੋ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਕਰੀਮ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੇ ਗੁਲਾਮੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਦੀਵਾਨਿਓ ਹਜ਼ਰਤ ਨੀ ਵਕਾਰ ਮੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਦਮ ਰੱਖਿਆ ਤੇ ਮੇਰਾ ਵਿਦਾਨ ਕਹਿੰਦਾ ਗੁਲਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕੁੱਲੀ ਵਸ ਗਈ ਕੁੱਲੀ ਵਸ ਗਈ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਕੁੱਲੀ ਵਸ ਗਈ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਉਹ ਮੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਲਾਣਾ ਆਦਤ ਮੇਰੇ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਜਿਹਦਾ ਜਿਹਦਾ ਪੀਰੇ ਯਾਰ ਜਿਹਦਾ ਜਿਹਦਾ ਪੀਰੇ ਹੱਥਾਂ ਨੂੰ ਚੁੱਕੋ ਤੇ ਸਬਰ ਕਰਕੇ ਪੜੋ ਕੁੱਲੀ ਵਸ ਗਈ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਉਹ ਮੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਲਾਣਾ ਆਦਤ ਮੇਰੇ ਪੀਰਾਂ ਦੀ
मैं दुआ करना मेरे मौला आज जेड़ा जेड़ा मेरे नाल हथा लहरा के चंडे बना के अपने पीर का जिक्र पिया कर दावे अज कार जावे अख लग जावे नबी भी आ जाए अली भी आ उल्ली वस गई फकीरा दी ओ मंदिया नो कल लाना आदत मेरे पी इको लफ्ज कहना है आदत मेरे पीरां दा जिक्र करना है नबी जिदा पीर कोई नहीं मदीने वाले दा तसव्वुर करो जिदा पीर कोई नहीं ओ सोहणे महबूब दा तसव्वुर करो ते हत्थां नूं बुलंद करके झंडे बना के लहरा के मैं नपणना जिहड़ा जिहड़ा झंडे बना के पड़ेगा वो हाथ चुके बस वो हाथ चुके माशाल्लाह बाबा जी तुहाडे तों सदके जावां अल्लाह दी कसम दिल करदा उठ के आके मत्था चुम लवां वेखो बुजुर्ग दी उम्र वेखो ते किवें हाथ चुके ने मैं सदके जावां भाई जी इहनां दा कैमरा भुआ के इहनां दे हाथ नोट करिया जे ताकि कल क्यामत सिदा जदों इह यूट्यूब YouTube ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਚੜੇ ਲੋਕੀ ਸੁਣਦੇ ਰਹਿਣ ਲੋਕੀ ਗਵਾਹ ਬਣ ਜਾਣ ਕਿ ਵਾਕਈ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਮਸਤਾਨੇ ਬਾਈ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਬਾਈ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਕੁੱਲੀ ਵਸ ਗਈ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਉਹ ਮੰਦਿਆਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਕੁੱਲੀ ਵਸ ਗਈ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ओ मंदिया नु गल लाना आदत मेरे पीरा दी ओ जिदा पीर कोई नहीं ओ मदीने वाले दा तो सबर करो ते पड़ो कुली बस गई फकीरा दी ओ मंदिया नु गल लाना आदत मेरे यार सानू शर्माना चौका च चाहिदा वे सानू शर्माना उत्थे चाहिदा वे जिथे सूद दी अड्डी होण सना दी अड्डी होण ओ जदों नबी दा जिक्र आवे फिर हत्थां नू चौकी होई पढ़ना चाहिदा कुल्ली वस गई फकीरा दी ओ मंदिया नू गल लाना आदत मेरे पीरा दी हजरत दी वकार तो जो करो मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो मेरे आका दे दीवाने हो मेरे हजूर अंदर तशरीफ लै गए मेरे हजूर बैठ गए थोड़ी देर बैठन तो बाद मेरे हजूर फरमांदे ने गुलामा प्यास लगी है पानी लगे हजरात गुलाम उठिया अंदर गया कदी रोंदा है इधर जांदा है कदी रोंदा है इधर जांदा वे थोड़ी देर बैठन तो बाद मेरे हजूर फरमांदे ने ओए गुलामो किते कर मेहमान आए ओ मेजबान किथे वे जाओ नू मेरी बारगाह च लैके आवो आका दे गुलाम गए ने ओनू अंदरू लैके आए ने मेरे हजूर फरमांदे ने ओए गुलामा मैं क्या पानी लैके आ तू अंदरू क्यों नहीं निकलदा ते गुलाम रोई जांदा वे रोई जांदा वे ते रोवे क्यों ना मियां साहब फरमांदे जिस तन अंदर जिस तन अंदर ओ इश्क समाया ते रोना कम ओ नहीं मिलदे रोंदे बिछड़दे रोंदे ओए रोंदे टुर दीरा हजरत दी वकार गुलाम रोंदा है मेरे हजूर फरमांदे ने ओए गुलामा क्यों रोंदा वे रो के आंदा सोनिया रोई दा उथे वे
जिथे कोई चुप कराने वाला होवे नाज उथे खरीदे ने, जिथे कोई नाज बरदार होवे सोनिया रोंदा है इस गलू मां तुसी क्या पानी लगिया सोनिया कदे विच लिया मां मेरे घर ते पांडा ही कोई नहीं हजरात गरीब गुलाम रोई जांदा वे मेरे हजूर फरमांदे ने ओए गुलामा तू कादे विच पीना है तेरी बीवी कादे विच पींदी है तेरे बच्चे कादे विच पींदे ने रोके अंदर सोनिया मैं मटका भर लिया नवा सोनिया मैं मटका ही हुंडे ली जाना वा मेरी बीवी चुल्लू बना लेंदी है सोनिया पानी पी लेंदी है सोनिया फिर मेरे बच्चे चुल्लू बना लेंदे ने सोनिया पानी पी लेंदे ने सोनिया फिर मेरी बीवी मटका फड़दी है मैं चुल्लू बनाना सोनिया पानी पी लेना वा मेरे हजूर मुस्कुरा पे मुस्कुरा के गुलाम नू सीने ला के हजूर फरमांदे ने ओए गुलामा जा जाके मटका लेके आ हजूर की करोगे हजूर फरमांदे ने आज मटका तू फड़ेगा चुल्लू आमिना दा लाल बढ़ावे नारा रिसाल नारा तहकीक नारा हैदरी हजरत अलामा फरमान करदे जी सा मटका तू फड़ेगा चुल्लू आमिना दा लाल बनावेगा मेरे हुजूर ने इंज करके चुल्लू बनाया इंज करके मेरे हुजूर पानी पीन लगे तो गुलाम पता की आंदा नाले रो पिया ते नाले कहंदा अल्लाह करे या महबूब दे लब मटके नु लग जान या हाथ लग जान मेरे हुजूर ने इंज करके जदों पानी नोश फरमाना तो मेरे हुजूर दे सोहणे सोहणे लब लग गए गुलाम मेरे हुजूर दियां ए अदावां ही वेख रिया मेरे हुजूर उजड़ी चोक वसा के चले गए ना कुली दे वारे न्यारे करके चले गए अल्लाह करे अज साडी कुली विच भी सोहणा मदीने वाला आ जावे अज भाई मुहम्मद हुसैन की कबर विच भी सोहना आ जावे तो सोहना सीने ला के आवे आखे सारी जिंदगी नारे मारदा रहा अज साडे सीने लग जा हजरात तो जो करो मेरे हुजूर अंजू उजड़ी चोक बसा के चले गए तो गुलाम ने ना की कीता उन्होंने मटका ही कट के रख लिया जिथे हजूर दे लब लगे ना मटका ही कट के रख लिया कदी ना दो दिन बाद चौं दिन बाद किसी बीमार ने आना ना तो उन्हें कहना मैं बीमार हाँ ते इन्हें पता की करना अंदर जाना वो मटकिया लग जरा कटिया होना ना जिथे हजूर दे लब लगे ने वो पीस लैके आना पानी में डुबो के ना तो पानी देना अल्लाह की इज्जत की कसम किताबा अंदर आंदा आंदा बीमार सी जांदा शिफा याब हो गया अंजा बीमार सी जांदा शिफा याब हो गए सी मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे गुलामो कुछ सरकार नाल प्यार करे ते सही कोई हजूर ना मोहब्बत करे तो सही प्यार करे आजाद जे अगर मैं सरकार दे इश्क दी गल्ला करदा रहा ना तो जिंदगी खत्म हो जानी सोने का जिक्र नहीं मैं जड़ी आयत पढ़ी मैं उस पास चला चला रब्बे कायनात ने कुरान दे अंदर इरशाद फरमाया वा बिल वालिदैन एहसान लोगो अपने वालदैन दे नाल एहसान कर अपने वालदैन दे नाल हुस्न सलूक नाल पेश आओ हजरात मेरे हुजूर फरमाए मेरे गुलामो तुहाडी जन्नत तुहाडी मावां दे कदमां थल्ले वी मेरे हुजूर फरमाए मेरे गुलामो किसी ने जन्नत दा दरमियानी दरवाजा वेखना है आका जी विखा दिओ फरमाया घरां ही टुर जाओ हजूर जी दरवाजे घरां च लगे ने फरमाया जाके बाप दा चेहरा वेख लो जन्नत दा दरमियानी दरवाजा जन्नत दा दरमियानी दरवाजा जाके बाप दा चेहरा वेख लो एक गुलाम आए अर्ज की सुनिया मैं मां नूं अपने कंधियां ते चुक के सत वारी अज कराया हक अदा हो गया मेरे हुजूर दियां अखां च उथरू आ गया हुजूर रोन लग पे मेरे आका दी दाढ़ी मुबारक गिली हो गई मेरे आका फरमाए तू हक अदा दी गल पिया करना
तू ते उस रात दा हकदार नहीं कीता जिस रात तेरी मां ने तैनू जम्मिया सी ते जम्मन लगियां पहली तकलीफ बर्दाश्त कीती सी। उस रात दा हक अदा नहीं कीता। अज असीं अपने बाप नूं अगों हुंगारा मार के बोलदे आ ना, जे बुढ़ा बाबा अक्षर चिट्टी दाड़ी वाला वे पुत्र पानी ते लिया दे हूं हूं करके बुलाने आ, मैं क्या पुत्रा जो बीजेंगा वो बढ़ेगा, अज जींदा सलूक करेंगा कल तेरे नाल वी उंजा ही होवेगा। अपने बाप की कदर करो, अल्लाह की इज्जत की कसम है, जो चिट्टी दाड़ी वाला बाबा राती उठ के कंबदे कंबदे हत्थां नाल दुआवां करदा है ना, तो रब दा अर्श भी हिल जांदा है। लोग मां की शान बयान करते हैं, साडे मेंबरां दे उत्ते मां की शान बड़ी बयान होंदी है, लेकिन बाप की कोई नहीं करता। लेकिन कसम है अल्लाह की, जिन्नी मां की शान है उन्ना ही बाप का मकाम, जिन्नी मां की शान है उन्ना ही बाप का मकाम। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप दा दौर है, एक नौजवान शराब पींदा है, शराब पी के रात नूं घर आ जांदा है। बाप रोज कहंदा वे पुत्र शराब ना पिया कर, वे बच्चिया शराब ना पिया कर। तो शराब ने नशे च बाप नूं नाले गालां कढ़दा, नाले कहंदा जा अब्बा तेरा दिमाग खराब है। दूसरे दिन भी होया, तीसरे दिन भी, एक दिन बाप ने ना फड़ के झंझोड़िया, कह लगा पुत्र रोज शराब पी के आ जाना, पुत्र मैं तेरा प्यो हाँ, पुत्र है कम चंगा नहीं, पुत्र शराब ना पिया कर। पुत्र ने खिच के चंड मारी बाप के मुंह ते, बाप की अख बार आ डेला ही बार आ, बाप रोई जावे, दिन भी रोवे ते रात भी रोवे। भाई जी अपना खून होवे ना, अपना खून ते 40 साल ला के ते चौथी मंजिल ते खलो के इदा ते शबराता कुर्बान कीतियां होना ना पुत्रां वास्ते, ते ना दिन वेखी जावे ते ना रात वेखी जावे, ते राती भी बाबा रोवे ते दिने भी रोवे, ते जदू को पुछे पर चौथी मंजिल ते बाबा गर्मी बड़ी है थले आ जा, ईद वाले दिन भी लगे ते बाबे दी ऐ खास होंदी है, मेरे पुत्र ने आख्या फलां चीज लैनी, मैं अपने पुत्र वास्ते लगा वा। ते जदू पुत्र जवान हो के बाप के मुंह ते चंड मारे ना, ते फिर बड़ा दुख लगदा, फिर बड़ी पीड़ होंदी है कि मैं 40 सालां विच ये पालिया जिहड़ा अज मेरे मुंह ते चंडा मारे। जो बाप चंड मारी बाप का अख का डेला बहर आ गया ना, तो बाप रोवे, बाप तो जिंदा मर गया, ओदे वास्ते की ओदा की पुत्र है, कोई जिंदगी नहीं। जो पुत्र नूं होश आई ना, नशे की हालत चो बहर निकलिया, वेख्या मैं बाप नूं चंड मारी तो डेला बहर आ गया, रोई जावे तो कुरलावे आखे अब्बा माफी दे दे, अब्बा माफी दे दे। और संगियो उन्होंने पुछो जिन्हां दे बाप तुर गए, उन्होंने पुछो पुछो भाई हुसैन ने जिदन का प्यो फोत होया घर कहिंदा सुंजा लगता है, घर कहिंज का वेला लगता है, आए हाय जदों बाप तुर जांदा ना घरों ते इंज लगता जिवें कायनात ही उजड़ गई है, दुनिया ही उजड़ गई है। जदों बाग चो माली मर जांदे ना, फिर बागां दा वाली अल्लाह ही हुंदा, फिर बागां नूं चलामे। मियां साहब रहमतुल्लाह ताला ने बड़ी सोहनी तर्जमानी कीती, सुना दे मां जी, आखो सुभान अल्लाह ते उच्ची आखो यार सुभान अल्लाह। इसलिए ते मियां साहब फरमांदे बागां दे विच, बागां दे विच ओए हरियल तोता, ते फिरदा काली डाली, जिना बगांदे ओए मर जन माली, फिर रब उनादा वाली। ते मियां साहब फरमांदे ने मां मरे ते ए वही मां मरे ते ए वही मापे मुक गए, मरे बेड़ा वेला ते बाप बिना मोहम्मद बख्शा, ए वही मुक जाऊंदा जे मेला।
हजरत नी वकार उन्हां नूं पुछो जिन्हां दा बाप कोई नहीं। हजरत नी वकार तवज्जो करो, जदों बाप दे मुंह ते चंड मारी बाप दी अख बार आ गई, जदों पुत्तर नूं होश आया अज करके हथ जोड़ के कहंदा बाबला माफी दे दे पापा, माफी दे दे। रो के प्यो आंदा मैं तेरा प्यो नहीं, तू मेरा पुत्र नहीं, मैं तेरे लिए दुआवा करा, मैं तेनू पाला तेरे वास्ते इदा ते शबराता कुर्बान करा, तू मेरे मुंह ते चंडा मारे मैं तेरा बाप नहीं, तू मेरा पुत्र नहीं। पुत्र नाले रोवे ते नाले प्यो दे कदमा जिगरे वे बाबला माफी दे दे पापा, माफी दे दे। अज रात बाप दिन भी रोंदा तो रात भी रोंदा है, जदू शामा पै गईया आशको पुत्र आके बाप दे कदमी डिंगया पापा तेनू अबू बकर दी यारी दा वास्ते ही माफी दे दे पापा, तेनू सोना जड़ा आने वाला ओदा वास्ते ही माफी दे दे। हजरात बाप ने अपने पुत्र नू माफ कीता ते बाप कहंदा बेटा ये फैसला इत्थे नहीं मुकना, चल अल्लाह दे नबी दी बारगाह च चलिए। हजरात दोवें बाप ते पुत्र, जदों पुत्र ने जनाब बाप दे कोलों माफी मंगीए बाप रोंदा माफ नहीं करदा, पुत्र ने जेड़े हाथ नाल चंड मारी सी वह अपना हाथ ही कट दिता, बाजू ही कट दिता। जदों बाप ने वेखिया मेरे पुत्र ने बाजू कट दिता है, बाप नू पता चलिया पुत्र मेरा मेरे ते राजी हो गया, मैं अपने पुत्र ते राजी हो गया वा। बाप कहंदा बेटा चल हुण फैसला अल्लाह दे नबी कोल कराइए। हजरात दोवें चले अल्लाह दे नबी सुलेमान अलैहि सलातो सलाम कोल आए, आके कहन लगे सोनिया मेरे पुत्र ने मैनू चंड मारीए, सोनिया मेरी अख बार आईए, सोनिया मैनू शर्मिंदगी होइए, इन्हें अपना बाजू कट लिया है, सोनिया हुण तुसी फैसला करो। ते सलमान कह लगे ओए बेअदबा अपने बाप नू चंड मारिया, जा तैनू रब भी माफ नहीं करना। पुत्र रोंदा ते कहंदा या नबी अल्लाह मेरे बाबे ने मैनू माफ कर दिता है, सोनिया तुसी भी मैनू माफी दे दो। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने पापा जी क्या तुसी माफ कर दिता है, बाप कह लगा जी जी अल्लाह दे नबी मैं माफ कर दिता है। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने हुण की चाहते हो, बुढ़ा बाबा रोण लगा ते थम चो हंजू आ गए, रो के कहंदा या नबी अल्लाह मेरी अख कोई नहीं, मेरे पुत्र दा हाथ कोई नहीं, सोनिया तुसी लज पा लो, सोनिया करम फरमा दो, मेरी अख मैनू मिल जे, मेरे पुत्र दा हाथ मैनू मिल जे। आप फरमांदे ने जा अख लैके आ, ओनू फरमाया जा हाथ लैके आ। हजरात जदों बाप अख लैके आया पुत्र हाथ लैके आया, अल्लाह दे नबी ने डेला फड़िया इंज करके बाप दी अख ते रखिया, ओदा हाथ फड़िया इंज करके ओदे बाजू नाल लाया, ते आसमान वल मूंह कीता ते रो के दुआ कीती रब्बा प्यो पुत्र तू राजी है, पुत्र प्यो तू राजी है, रब्बा मैं आना तू राजी ना ते मैं दुआ करना वा, रब्बा तू ही राजी हो जा, प्यो नू अख दे दे पुत्र नू हाथ दे। नारा
तहकीर, नाराए हैदरी, उलमाए हक अहले सुन्नत। सोनिया प्यो पुत्र तू राजी है, पुत्र प्यो तू राजी है। सोनिया मैं दुआ करना, इदे बाप नू अख दे दे, पुत्र नू हाथ दे दे। अल्लाह दे नबी ने जिस इंज करके दुआ की ना, हले हाथ थले नहीं आए। पुत्र दी अख ठीक हो गई, पुत्र दा हाथ ठीक हो गया, बाप दी अख ठीक हो गई। जेड़ा बंदा मां बाप दी कदर करदा ना, जेड़ा बंदा वालदैन दी कदर करदा, फिर दुनिया नू इंज दे पिछे पिछे हुंदी है, फिर रब कायनात भी उन्हें दुनिया दा ताजदार बना देंदा है। अज ते असीं अपनियां बीवियां दी वजह तों अपने बाप नू अपनी मां नू गालियां देने आ ना। सारी जिंदगी मां ने पालिया, सारी जिंदगी बाप ने पालिया, ते बीवी कल आई ते उन्हें आखिया कि तेरे बाप दी खंग तू लड़ी है, अपने बाप नू क्या कमरा लैदा कर लै। बदबख्ते ओ पुत्र, जेड़ा बीवी दी आखिया लग के अपने बुढ़े बाप नू घरों कढ दे। बदबख्ते ओ पुत्र, जेड़ा मां नू घरों कढ दे बीवी दे कहण ते। ये ते पता उदों लगेगा पुत्र जदों तू भी जवान होएगा, तेरे पुत्र भी जवान होके तैनू इंजे ही कढ़न। मैं अक्सर हर महफिल च जुमला कहना, एक बीबी ने अपने खामद नू आख्या जे मेरे नाल रहना ही ना तो अपने बाबे नू कढ़ दे करो, तेरे बाबे दी खंग तू लर्जी। पुत्र ने बाप नू उंगली तू फड़िया ते बाहर छड्ड आया। व्हील चेयर ते बाप टुर भी नहीं सकता, वडेरी उम्र, कंबदे हाथ ने जंगल च छड्या उत्ते कंबल पाता, गोडियां दे उत्ते बाबा इत्थे रहने। बुढ़ा प्यो कहन लगा कि असरे ते छड़ चल, कहन लगा बाबा मैनू नहीं पता बस इत्थे रहने। जदों बाप नू जंगल च छड़ के वापस आन लगा ना, तो उस नौजवान का पुत्र भी नाल सी। उन्हें अपने प्यो की उंगली छुड़ाई ते दादे कोल गया, ते दादे दा कंबल ला के ना ते पाड़ के अद्धा दादे उत्ते दे दिता, अद्धा अपनी कछ थले लगा लिया। ते जदों आया ना अपने प्यो कोल, ते प्यो कहन लगा कंबलां दी थोड़े, दादे दा कंबल पाड़ लियांदा ई पुत्र, कंबलां दी थोड़े, इहनू की करना ई। कहन लगा बाबा ये मैं कंबल तां पाड़िया वे, अज तू अपने प्यो ते दिता, कल मैं नहीं छड्डन आना तन, कल मैं नहीं छड्डन आना, मैं भी इंजे ही दवा। भाई जी जो बीजना जी वह बढ़ना। वडेरा जी बाबा गली च निकलिया ते नौजवान पुत्र मिस्त्रियां दा काम करदा ते चौथी मंजिल ते चढ़ के इटां पिया लावे। ते बुढ़ा प्यो कह लगा वे पुत्र थले आ जा, गर्मी बड़ी है, वे लोडे वाले काम कर ली, थले आ जा। ते नौजवान कहन लगा बा चला जा, पागल हो गया मैं कम लगावा। ते प्यो रोंदा रोंदा ना, वडेरा बाबा रोंदा रोंदा चला गया। चंद महीने गुजरे, चंद साल गुजरे ना, ते उस पुत्र दी भी शादी हुई, अल्लाह ने उन्हूं भी पुत्र दिता। एक दिन दादा इंज करके अपने पोतरे नूं चुके ना, ते गली चू पिया नंगे, ते पुत्र उत्थे इटां पिया लावे। ते जदों वेख्या ना उत्तों पुत्र ने कि मेरे पुत्र नूं धुप विच बाबे ने लियांदा, बाबा इहनूं छावे लै जा, इहनूं गर्मी लगदी है बाबा, तैनूं पता नहीं लगदा। ते वडेरे जे बाबे ने चीख मारी, ते चीख मार के कहन लगा पुत्रा इंजे ही तू भी मेरा पुत्र सा, जदों कल गोत चढ़िया से मैं भी तां गया सी, तू मेरा पुत्र है, छावे हो जा, मैनूं तकलीफ हुंदी है। अज तेरे पुत्र नूं लियांदा ते तैनूं किन्नी तकलीफ होई। जिन्हां दे बाप हयात ने अपने बाप की कदर कर, ज़माना ही उल्ट हो गया। छोटे होंदिया सारे कहंदे ने अब्बा मेरा है, बाबा मेरा, मां मेरी है, बाबा मेरा है। लेकिन जदों ही पुत्र जवान हो जाते ने, फिर वड्डा छोटे नूं कहंदा अब्बे नूं तू रख ला, छोटा दूसरे नूं कहंदा अब्बे नूं तू रख ला। वो बदबख्ता तैनूं पता ही नहीं अल्लाह इस चिट्टी दाड़ी दे सदके घरां दे किन्नियां बरकतां दा नज़ूल फरमांदा है, तैनू पता ही नहीं। पुत्र भावे जमाने का चोर भी होवे, डकैत भी होवे, ते जो बाहर जावे ना ते मां कहंदी इंशाल्लाह मेरे पुत्र दी खैर होवे, इंशाल्लाह मेरे पुत्र नू तत्ती वाह ना लगे। मेरे हुजूर एक कब्रस्तान चो गुजरे ते कबर चो रोन दी आवाज आई, मेरे हुजूर फरमाया सियाबा पता करो किदी कबर है। सियाबा पता कीता ते एक माई आई वडेरी जई, अम्मा किदी कबर है? माई कहन लगी मेरे पुत्र दी कबर है। मेरे हुजूर फरमाया अम्मा तेरे पुत्र नू बड़ा सख्त अजाब हो रहा, अपने पुत्र नू माफ कर दे। ते माई कहन लगी सोहणिया मैं माफ नहीं करना,
मैं माफ नहीं करना। मेरे जोर फरमाया मैं दे अंदर गलती केड़ी ही कसूर केड़ा है। माई कहने की सोनिया नमाजा भी पढ़ता सी रोजे भी रखता सी हज भी करता सी सोनिया लेकिन जो घर आंदा सी ना ते सिद्धा अपनी बीवी को जांदा सी मेरे को नहीं सी आंदा मशवरे अपनी बीवी नाल करदा सी मेरे को नहीं सी बैंदा कोई चीज लियांदा सी ते बीवी दे कमरे ले जांदा सी मेरे को नहीं सी आंदा। सोनिया एक दिन घर आया तेरी बीवी ने इनू आख्या कि तेरी मां ने अज मैनू आया क्या सोनिया ने मेरे मुंह ते चंड मार सोनिया मैं दे वस्त दिन रात दुआवां करां ते मैनू चंडा मारे मैं दी मां नहीं है मेरा पुत्र नहीं मेरे हुजूर कल्ला सुनिया हुजूर दियां खाच उथरू आ गए मेरे हुजूर दी दाढ़ी मुबारक गिल्ली हो हुजूर फरमाया अपने पुत्र नूं माफी दे दे माई कहंदी मैं माफ नहीं करना मेरे हुजूर फरमाया ठीक है माफ नहीं करना अपने पुत्र दी कबर ना कन्न ते ला तेरा पुत्र तैनूं की पिया कहंदा हजरात जदों मां ने पुत्र दी कबर ना कन्न लाए ना अंदरों रोण दी आवाज आई मां तैनूं करिए कुरान दा वास्ता ही माफी दे दे अम्मा मैनू बड़ा सख्त अजाब हो रहा है मावां दे बड़े दिल नरम होंदे ने मां ने सुनिया ना ते चीख निकली कहंदी सोनिया एक बारी नहीं सत बारी माफ कीता अपने पुत्र नू अल्लाह दी इज्जत दी कसम है इधर मां ने माफ कीता उधर पुत्र दी कब्र ठंडी हो गई उधर पुत्र दी कब्र ठंडी हो गई मेरा इत्थे आन दा मकसद इत्थे बैठन दा मकसद ये नहीं कि मैं शेर दे टोले पढ़ के जोड़ जावां मकसद है वे असी जिस मकसद लई बैठे हां मां बाप दी फरमा बरदारी करन लग जाए असी नमाजी बन जाइए सरकार दियां सुन्नतां ते अमल कर जाइए। भाई जी मैं बस आखिरी बात कर रहा हूं ऐ मैं तुहाडे हाथ सारे दे सामने इंज करके हाथ जोड़ना वा यार मैनू दसो मैं इन्ने अगे हाथ जोड़े ने मेरी शान च कोई फर्क आ गया मेरी इज्जत घट गई है मैं हाथ जोड़े जिन्हों के माँ बाप नाराज ने ना जिन्हों की माई नाराज है बाबा नाराज है अज जाके इंज करके हाथ जोड़ के आखो मां राजी हो जा बाबा राजी हो जा अल्लाह की इज्जत की कसम है जे चिट्टी दाड़ी वाला बाबा राजी हो गया ना तो जिहड़ी प्यो दे मुँह चू पहली दुआ निकलनी ना पहली दुआ रब दे अर्श नूं टकराणी तो दुनिया तो बेड़ा पार हो जाना मेरे हुजूर दी बारगाह च गुलाम आंदा सोनिया मैं दुआ कीती सी मेरी मन्नत पूरी होएगी तो मैं जन्नत चुमांगा जन्नत दी चोखट चुमांगा हुजूर दसो हुण मैं की करां मेरे हुजूर फरमाया जा मां दे कदम चुम लै मां दे कदम चुम लै तो रो पे आंदा सोनिया मां ही कोई नहीं मां दुनिया तो टुट गई है मेरे जुर्फ मैं ठीक है थलड़ी जन्नत चोखट नहीं चुम सकिया तो उतली चुम ला सोनिया उतली केड़ी है फरमाया जा बाप दा मथा चुम ला चीख मारी थरो कहंदा सोनिया बाप भी कोई नहीं बाप भी कोई नहीं मेरे हुजूर फरमाया जा फिर जिस कब्रिस्तान दे अंदर तेरे मां बाप ने उस कब्रिस्तान दे अंदर चला जा मां दी कब्र नु पैरां वल चुम ले बाप दी कब्र नु सिर वल चुम ले तेरी मन्नत हक अदा हो जाए रो कहंदा सोणिया मैनू ते भी नहीं पता मेरी मां दी कब्र किथे बाप दी कब्र किथे देखो मेरे हुजूर दी शान ते मेरे हुजूर ने किड्डे तरीखे जुमले इरशाद फरमाए फरमाया जा कब्रिस्तान दे अंदर दो दायरे ला ले जाके एक नु मां दी कब्र ते सबर कर ले दूजे नु बाप दी कब्र ते सबर कर ले ते चुम ले तेरा हक अदा हो जाए अल्लाह तेरा हक अदा हो जाएगा अपने वालदैन की कदर करो अपने माँ प्यो की कदर करो अजीजा ने मन नमाज की पाबंदी करो वालदैन की कदर करो मैं गुफ्तगू बड़ी है जोर दिशान भी बड़ी है वालदैन का मकाम भी बड़ा है लेकिन वक्त नूं हाजर नाजर रखदे होया हजरत जी वकार बस मैं यह गल्लां करना चाहना अल्लाह का वास्ता खुदा का वास्ता अपने माँ प्यो की कदर करो जी अज जिंदा जी ना तो कदर कर लो जो कल मर जाना ना फिर पछताना है फिर असी रोना फिर असी कहना काश कभी मेरी माई जिंदा होंगी मेरा बाबा जिंदा होंगे मैं अपने प्यो की खिदमत करता
मैं अपनी मां की खिदमत करदा ते अज जिंदा जी अज कदर कर लो। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह दे अंदर दुआए अल्लाह पाक सानू सारियां नू जिहड़ा ना वालदैन की कदर करन की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हुज़ूर दे जोड़ियां जिन्ने भी दोस्त अहबाब नारो वाल तू अगू पिछू तशरीफ लैके आए हो अल्लाह सब नू कदम कदम ते करोड़ा निकियां अता फरमाए। जिंदा रहो तो ऐसे कि दुनिया एहतराम करे, मरो तो ऐसे कि दुश्मन भी सलाम करे। वमा अलैना।